एक रात और एक स्टॉर्म और पूरा शहर मैप से गायब हो जाना, क्या ये पॉसिबल है? 1900 के गैल्वेस्टन हुरिकेन यूएसए की हिस्ट्री का डेडलीस्ट नेचुरल डिजास्टर माना जाता है। ये कैटेगरी 4 स्टॉर्म टेक्सास के कोस्टल सिटी गैल्वेस्टन को हिट हुआ, जिसमें विंड्स 230 किलोमीटर पर हावर तक पहुंच गई और स्टॉर्म सर्ज 15 फीट तक उठा। उस वक्त कोई प्रॉपर वेदर फोरकास्टिंग या वार्निंग सिस्टम नहीं था, इसलिए ज्यादा लोग इवैक्यूएट नहीं कर पाए। रिजल्ट, पूरा शहर पानी में डूब गया और 8000 से 12000 के करीब लोग मर गए। सर्वाइवर्स को वीक्स तक फूड, क्लीन वाटर और शेल्टर के लिए स्ट्रगल करना पड़ा। इस डिजास्टर ने हुरिकेन फोरकास्टिंग और कोस्टल डिफेंसेस के लिए यूएसए की पूरी अप्रोच बदल दी।